आज के वीडियो में जो हम जानकारी लेकर आए हैं वह है एक्यूप्रेशर पॉइंट्स। और आज हम आपको बताने जा रहे हैं जो अपने हाथों के द्वारा आप सभी प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। ये अपने हाथों में पूरे बॉडी के सारे ऑर्गन के पॉइंट्स हैं। आप इसे प्रेशर देकर आप अपने प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। तो अब किस प्रॉब्लम के लिए आप कौन से प्रेशर पॉइंट को प्रेस करेंगे, इसके लिए हम आज आपको जानकारी दे रहे हैं। आप प्रेशर देने के लिए अपने थंब के द्वारा भी प्रेशर दे सकते हैं। अपने थंब के द्वारा प्रेशर डालें, या नहीं तो आप इस वुडन जिम्मी का प्रयोग कर सकते हैं। यह वुडन जिम्मी भी, इसके द्वारा भी आप प्रेशर डाल सकते हैं। सभी पॉइंट्स को आप अपने हथेली के अंदर इस तरह से आप इसे प्रेस कर सकते हैं। और आप इस ब्रास मेटल जिम्मी का भी प्रयोग कर सकते हैं। मेटल जिम्मी के द्वारा भी आप पॉइंट को प्रेस कर सकते हैं। और यदि यह सब उपलब्ध नहीं है तो आप अपने थंब के द्वारा पॉइंट को प्रेस कर सकते हैं। जो भी पॉइंट आपको प्रेस करना है आप इसके द्वारा प्रेस कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं प्रेशर पॉइंट्स के बारे में। कौन सी प्रॉब्लम के लिए आप किस प्रेशर पॉइंट के ऊपर प्रेस करेंगे, इसके संबंध में चलिए जानते हैं। सबसे पहले जानकारी प्राप्त करते हैं। अभी सर्दी का मौसम है, मौसम बदल चुका है और सर्दी, जुकाम, खांसी, बुखार अभी जो है सो बहुत ज्यादा देखा जा रहा है। बच्चों में, बड़ों में, बूढ़े में, सब जो है सो हर एक उम्र के लोगों में अभी कोल्ड कॉफ, फीवर इसका ज्यादा से ज्यादा देखा जा रहा है। बहुत सारे लोग इससे पीड़ित हैं। तो चलिए सबसे पहले जानते हैं कोल्ड है, कॉफ है, स्नीजिंग है, इसके लिए आप कौन से प्रेशर पॉइंट को प्रेस करेंगे जिससे कि आप अपने कोल्ड कॉफ को ठीक कर सकते हैं। आप हथेली में, दोनों हथेली में यह पॉइंट है। आप देखें, यह जो उभरा हुआ भाग है, यह अंगूठे के नीचे हथेली में यह उभरा हुआ भाग है। आप इस पॉइंट को इस तरह से प्रेशर डालें और आप इस पॉइंट को 2 मिनट तक प्रेस कर सकते हैं। ऐसे प्रेस करें और छोड़ें, प्रेस करें और फिर छोड़ें। पुश पुल प्रेशर इसके ऊपर में आप ऐसे डालें। आप इस तरह से इसे, यह जो उभरा हुआ भाग है, आप इस पॉइंट को इस तरह से प्रेस कर सकते हैं। आप इस पॉइंट को यदि प्रेस करते हैं तो इससे आप सर्दी, जुकाम, खांसी की प्रॉब्लम है और बुखार है तो आप इसके द्वारा ठीक कर सकते हैं। साथ में आप यहां इस पॉइंट को भी आप इस तरह से प्रेस कर सकते हैं। इस पॉइंट को भी प्रेस करें। इससे सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार आपको ठीक हो जाएगा। इस तरह से प्रेस करें।
इसे 2 मिनट के लिए आप इस पॉइंट को प्रेस करें। दिन में 2 बार 3 बार आप इस पॉइंट को प्रेस करें। यह हो गया सर्दी जुकाम कोल्ड कॉफ के लिए। ये लंग्स का पॉइंट है, आप लंग्स के पॉइंट को प्रेस करें। यदि आप को बार बार सर्दी जुकाम हो रही है, आपकी इम्यूनिटी बहुत ही कम है, तो आप अपने अंगूठे के ऊपरी भाग में, ये नाखून के पास, आप ठीक से देखें इस पॉइंट को। यह जो पॉइंट है, आप इस पॉइंट को आप इसे इस तरह से प्रेस कर सकते हैं। आप इसमें ब्रास जिमी का उपयोग कर सकते हैं, या नहीं तो आप पेन या पेंसिल से भी आप इसे प्रेस कर सकते हैं। और नहीं तो आप स्टार मैग्नेट आप इस तरह से टेप में लगाएं, या नहीं तो आप इस तरह से काली मिर्च आप इसमें इस तरह से लगा दें और इसके ऊपर आप इस तरह से लगा दें। इस पॉइंट के ऊपर आप काली मिर्ची का प्रयोग करें। इस तरह से आप लगाकर इसे छोड़ दें और इसे आप 1.5 से 2 घंटा लगा हुआ रहने दें। आप देखेंगे आपकी सर्दी जुकाम बुखार खांसी इससे आपको ठीक हो जाएगा। यह पॉइंट आप इस पॉइंट का आप इस तरह से इसको लगा करके छोड़ दें और ये हथेली के ये पॉइंट को प्रेस करें। इससे आपका सर्दी जुकाम कोल्ड कॉफ सब ठीक हो जाएगा। और यदि बुखार है, सर्दी है, इसके साथ कॉफ है और बुखार है, तो आप ब्लू कलर का मार्कर पेन लें। ब्लू कलर के मार्कर पेन से आप अपने अंगूठे के ये ऊपरी भाग, यह जो ऊपरी भाग है अंगूठे का, ये टिप्स जो है, आप इस टिप्स को इस तरह से ब्लू कलर से ऐसे मार्क कर दें। इस तरह से इसे मार्क करें। इस तरह से आप मार्क कर दें। आप देखेंगे इसे मार्क करके छोड़ दें। इससे फीवर कितना भी ज्यादा है, फीवर कम हो जाएगा। इस तरह से आप इसे मार्क करके छोड़ दें और आप इसे लगा हुआ इस तरह से रहने दें। आप देखेंगे इससे फीवर बिल्कुल ठीक हो जाएगा। यह कोल्ड कॉफ के लिए बहुत ही अच्छा पॉइंट है। आप इस पॉइंट को घर में इसको प्रेस कर सकते हैं और इस पॉइंट के ऊपर काली मिर्च का प्रयोग कर सकते हैं। आप इसे करें, आपका सर्दी जुकाम बुखार सब बिल्कुल ठीक हो जाएगा। धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में।